Hello students, in the previous lectures we were discussing the chapter ratio and proportion, and today we are going to start a new chapter, chapter number 13. The name of the chapter is symmetry, and in symmetry today we will understand what is symmetry and how we will make the symmetrical line. So students, let us see. Symmetry is quite a common term used in day-to-day life. When we see certain figures with evenly balanced proportions, we say they are symmetrical. Look at these figures. This is the figure of Taj Mahal, which is in UP, and this is the figure of Thiruvanmalai, which is in Tamil Nadu. These pictures of architectural marvel are beautiful because of their symmetry. Suppose we could fold a picture in half such that the left and right halves match exactly, then the picture is said to have line symmetry. We can see that the two halves are mirror images of each other. If we place a mirror on the fold, then the image of one side of the picture will fall exactly on the other side of the picture. When it happens, the fold, which is the mirror line, is a line of symmetry or an axis of symmetry for the picture. Look at these pictures. Here, this line, this dotted line, is line of symmetry. In the second picture, this line is line of symmetry. In the third picture, this line is line of symmetry. बेटा, line of symmetry क्या कर रही है कि इस picture को two equal parts में divide कर रही है, और अगर हम इस part को इस पे place करें, रखेंगे, तो एक दूसरे को पूरा पूरा cover करेगा. That's why this is symmetrical figure. सिमिलर वे में अगर हम इस पार्ट को इस पे रखेंगे तो ये पूरा पूरा इसको कवर कर लेगा. दैट्स व्हाई दिस इज अ सिमेट्रिकल फिगर. इन सिमिलर वे, इफ यू विल पुट दिस पार्ट हियर, देन इट विल सुपरइम्पोज ईच अदर एग्जैक्टली. सो दिस इज द सिमेट्रिकल फिगर. लुक एट दिस शेप. कैन यू टेल मी दिस शेप इज सिमेट्रिकल और नॉट? If no, then why? अगर आप इसमें symmetrical line draw करोगे, अगर आप ये line draw करोगे, this is the line of symmetry, तो ये part इसको पूरा पूरा cover नहीं करेगा. या फिर अगर आप vertically line draw करते हो, तो भी अगर आप इस part को इस पे रखना चाहोगे, तब भी ये टोटली कवर नहीं करेगा. कहीं पे कवर होगा, कहीं पे कवर नहीं होगा. दैट्स व्हाई दिस इज नॉट अ सिमेट्रिकल फिगर, बट दीज फिगर्स आर सिमेट्रिकल फिगर्स. सो स्टूडेंट्स, अ फिगर हैज लाइन सिमेट्री इफ अ लाइन कैन बी ड्रॉन डिवाइडिंग द फिगर इंटू टू आइडेंटिकल पार्ट्स. एक फिगर तब सिमेट्रिकल होगा जब आप एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर सको उस फिगर में, जो उस फिगर को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दे. वो इक्वल पार्ट्स, बिल्कुल आइडेंटिकल पार्ट्स होने चाहिए, एंड द लाइन इज कॉल्ड अ लाइन ऑफ सिमेट्री. जैसा कि हमने आपको बताया, दिस इज द लाइन ऑफ सिमेट्री. दिस लाइन इज लाइन ऑफ सिमेट्री, एंड दिस इज द लाइन ऑफ सिमेट्री. So students, we know that practice makes us perfect. Let us try to solve some question based on symmetry. ये हमारा exercise 13.1 के questions हैं. The first question: List any four symmetrical objects from your home or school. तो आप लोग घर से लेकर के school तक जितने भी symmetrical figures देखते हो, उसको आपको write करना है. At least four symmetrical figures you will write. If you can write more than four, then you can write. The second question is, for the given figure, which one is the mirror line, L1 or L2? This is the line L1 and this is the line L2.
तो आपको बताना कि ये जो हमारी लाइन है क्या ये सिमेट्रिकल लाइन है, क्या अगर हम इस पार्ट को इस पार्ट पे रखें तो एग्जैक्टली कवर करेगा। तो आप खुद बताइएगा कि L1 लाइन ऑफ सिमेट्री है कि L2 लाइन ऑफ सिमेट्री है। द थर्ड क्वेश्चन इज आइडेंटिफाई द शेप्स गिवन बिलो, चेक वेदर दे आर सिमेट्रिक आर नॉट। आपको चेक करना है कि ये जो गिवन शेप्स हैं उसमें कौन से फिगर सिमेट्रिकल हैं और कौन से नहीं हैं। ड्रॉ द लाइन ऑफ सिमेट्री, अगर सिमेट्रिकल फिगर्स हैं तो आपको लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करनी है। तो देखिए ऑप्शन ए है सिमेट्रिकल लाइन, यस यू कैन डिवाइड इट। अगर आप यहाँ से बीच से लाइन ड्रॉ करोगे तो ये फिगर हमारा क्या है, सिमेट्रिकल फिगर, ये हाफ हाफ पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा और एक दूसरे को पूरा पूरा कवर कर लेगा। व्हाट अबाउट सेकंड फिगर, यस दिस इज आल्सो सिमेट्रिकल फिगर, यू कैन ड्रॉ द लाइन हियर, आई विल नॉट टेल यू। व्हाट अबाउट थर्ड फिगर, दिस फिगर इज सिमेट्रिकल और नॉट, ट्राई टू डू योर सेल्फ, आई थिंक नो दिस इज नॉट सिमेट्रिकल बिकॉज यू कैन नॉट ड्रॉ द लाइन ऑफ सिमेट्री हियर। एंड रेस्ट ऑप्शंस यू विल डू योर सेल्फ। द फोर्थ क्वेश्चन इज कॉपी द फॉलोइंग ऑन अ स्क्वायर्ड पेपर, इफ यू हैव नॉट स्क्वायर्ड पेपर देन यू कैन यूज योर ग्राफ पेपर, देन कंप्लीट देम सच दैट डॉटेड लाइन इज द लाइन ऑफ सिमेट्री। देखिए जब आप इसको ग्राफ पेपर पे ड्रॉ कर लोगे तो जैसा फिगर आपको इधर दिया है सेम वैसा ही फिगर आपको इधर भी ड्रॉ करना है, मतलब फिगर को हमको सिमेट्रिकल फिगर बनाना है तो आपको कुछ ऐसा ही फिगर मिलेगा जैसा यहाँ पे ड्रॉ है, बिल्कुल वैसा ही इधर भी ड्रॉ करना पड़ेगा। तो ये हमारा एक फिगर मिलेगा और ये फिगर हमारा सिमेट्रिकल फिगर होगा। जब आप इसको ग्राफ पेपर पे करोगे तो आपको समझ में आएगा। इन द सिमिलर वे यहाँ पे आपको फिर से ड्रॉ करना है, तो देखिए ये हमारा टू लाइन्स है तो हम टू लाइन्स नीचे ले लेंगे, फिर टू लाइन्स इधर ले लेंगे, फिर हमको नीचे लेना, देखिए टू लाइन्स तो हम टू लाइन्स इधर फिर से ले लेंगे, फिर हमको टू लाइन तक यहाँ लेना है, फिर हमको इस साइड से लेना है, फिर हमको ऐसे मिला देना। तो ये जो हमारा फिगर बनेगा ये टोटल फिगर, ये हमारा एक सिमेट्रिकल फिगर बन जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, रेस्ट ऑप्शंस यू विल ट्राई टू डू योर सेल्फ। ये बुक का क्वेश्चन आप लोग प्रॉपर वे में ड्रॉ कर लीजिएगा। थैंक यू स्टूडेंट्स एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।